أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بي اس مانجمنت سكند سمستر، آپ کو کمپیوٹر اپلیکیشن مینجمنٹ کے لیکچر نمبر 7 میں خوش آمدید. لاسٹ لیکچر میں ہم نے سسٹم یونٹس، یعنی ہمارا لیکچر نمبر 6 تھا، اس میں ہم نے سسٹم یونٹ کے بارے میں پڑھا تھا، اور ہم نے جو فوکس کیا تھا وہ سی پی یو کو فوکس کیا تھا، اور سی پی یو کی مختلف چیزیں ہم نے پڑھی تھی، جس میں ہم نے مشین سائیکل، انسٹرکشن سسٹم کلاک، ٹائپس آف پروسیسر، پائپ لائننگ، رجسٹرز اور پروسیسر کولنگز پڑھے تھے. یہاں تک ہم نے پڑھے تھے. یہ بھی ہمارا پچھلے لیکچر کا حصہ تھا، کو پروسیسر، پیرل پروسیسنگ، لیکن ہم اس کو اس میں کور نہیں کر سکے. آج ہم جو چیزیں پڑھیں گے اس میں کو پروسیسر سے ہم اسٹارٹ کریں گے، دیکھیں گے پیرل پروسیسنگ کیا ہوتی ہے، اور پھر ہم جو پروسیسر ہے اس کو ہم کمپیئر کریں گے ڈفرینٹ ٹائپس آف پروسیسر کو، اور پھر بینچ مارکنگ کے بارے میں جانیں گے، کمپیوٹر میں ڈیٹا کو کس طرح سے ریپرزینٹ کیا جاتا ہے وہ جانیں گے، اور میموری کے بارے میں آج انشاءاللہ جانیں گے. اسٹارٹ کرتے جی ہم کو پروسیسر. Co-processor سے کیا مراد ہے؟ Co-processor is special additional processor chip that helps main processor to perform specific tasks. Additional processor chip ہوتی ہے جی. Co-processor سے مراد یہ ہے کہ جب ہم کوئی بھی کام مل کے کرتے ہیں تو وہ کوپریشن میں وہ چیز آ جاتی ہے. اسی طرح جب ایک سے زیادہ پروسیسر آپس میں مل کر کام کریں گے تو اس چیز کو کیا کہیں گے؟ Co-processor. یہ اسپیشل ایڈیشنل پروسیسر ہوتا ہے جو مین پروسیسر کے ساتھ کسی بھی کام کے لیے اپنا اپنی خدمات دیتا ہے. اس سے ہوتا ہے کہ یوز آف کو پروسیسر انکریز دی پرفارمنس آف اے کمپیوٹر. ڈیفینیٹلی جہاں پر ایک پروسیسر کام کر رہا ہے، جہاں وہاں پر اگر ہم ایک سے زیادہ پروسیسر ایڈ کرتے ہیں تو پرفارمنس کمپیوٹر کی بڑھ جائے گی. اے ٹائپ آف کو پروسیسر ناؤز اے فلوٹنگ پوائنٹ کو پروسیسر، میتھ کو پروسیسر. اٹ امپروز دی ورکنگ آف انجینئرنگ، سائنٹیفک اینڈ گرافکس اپلیکیشن. اس سے مراد یہ ہے کہ بعض جگہوں پر جب ہم پروگرامنگ لینگویج میں جاتے ہیں تو ہم جب کچھ پروگرام بنا رہے ہوتے ہیں تو ہم کچھ میتھمیٹکس سے ریلیٹڈ کچھ کو پروسیسر اس میں ایڈ کرتے ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے کافی سارے کام میتھمیٹکس سے ریلیٹڈ وہ حل ہو جاتے ہیں. وہ ان پروسیسر کے اندر پہلے سے ان کی جو ورکنگ ہے یا اس کا جو سولوشن ہے وہ پہلے سے وہاں پر موجود ہوتا ہے. اب کو پروسیسر جو ہے یہ اسی وقت کام کر رہا ہوتا ہے جب پیرالل پروسیسنگ ہوتی ہے، یعنی کہ جب ایک سے زیادہ پروسیسر مل کر کام کر رہے ہیں تو تبھی یہ ممکن ہے کہ جب پیرالل پروسیسنگ ہوگی. اے میتھڈ دیٹ یوزز ملٹیپل پروسیسرز اور ملٹی کور پروسیسر ٹو سپیڈ اپ پروسیسنگ از کالڈ پیرالل پروسیسنگ. یعنی کہ جب ایک سے زیادہ پروسیسر مل کر کام کریں گے، ٹھیک ہے، کسی خاص ضبط کے اندر، تو وہ چیز جو ہے نا وہ پیرالل پروسیسنگ کہلاتی ہے. دیز پروسیسر ورک سائملٹینیسلی ٹو کمپلیٹ اے پروگرام. اب یہ جتنے بھی پروسیسر ہوتے ہیں یہ سارے ایک ہی وقت میں کام کر رہے ہوتے ہیں، اکٹھے مل کر کام کر رہے ہوں گے. وہ ایک ٹاسک ہے یا ایک سے زیادہ ٹاسک ہیں، وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیسے آپس میں اس کو ورکنگ کو ڈیوائڈ کرتے ہیں، پروسیسنگ کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. It increases the performance of computer system. Definitely, parallel processing se computer ki performance badh jati hai. Parallel processing divides a task into multiple smaller tasks. Ab hota kya hai ki ek task aaya, usko isme multiple smaller tasks mein divide kiya jata hai, jisse performance thodi behtar ho jati hai aur wo kaam jaldi ho jata hai. Each processor solves the smaller task independently at the same times. Ab ek kaam aaya, اس کو ڈیوائڈ کیا گیا اور ہر پروسیسر اپنے اپنے کام کو فوری طور پر حل کرتا ہے. وہ مل کر سارا جو ایک ٹاسک تھا وہ، جس کو ہم نے آگے ملٹیپل ٹاسک میں ڈیوائڈ کیا ہے یہاں پر، تو وہ سارا بڑی جلدی سے کام حل ہو جاتا ہے. پیرل پروسیسنگ از یوزڈ ان سم پرسنل کمپیوٹر ود اے ڈیول کور اور ملٹی کور پروسیسر. ملٹی کور پروسیسر، پچھلے لیکچر میں ہم نے چیز پڑھی تھی کہ ڈیول کور یا ملٹی، ڈیول کور سے مراد ہی دو ہے، ملٹی یعنی ایک سے زیادہ. تو یہ سارے جو پروسیسر ہیں جب یہ مل کر کام کر رہے ہوتے ہیں تو یہ پیرلل پروسیسنگ کہلاتی ہے. سپر کمپیوٹر یوز پیرلل پروسیسنگ ان کمپلیکس اپلیکیشن لائک ویدر فور کاسٹنگ. جب ویدر فور کاسٹنگ کی بات آتی ہے تو وہاں پر جو سپر کمپیوٹر ہے
वो बहुत सारे प्रोसेसर पे मिलकर काम कर रहा होता है, कहीं पे उसके पास डेटा एनालॉग में आ रहा था, कहीं पे डिजिटल में आ रहा होता है, तो वो सबको मिलकर जब वो एक रिजल्ट पर पहुंचता है तो ये जरा थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है। जब इस तरह की प्रोसेसिंग होगी, एनालॉग भी हो डिजिटल भी हो, ये मिलकर जब काम करते तो ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन होती है, सुपर कंप्यूटर पर उसको हल करते हैं। द टू टाइप्स ऑफ पैरेलल प्रोसेसिंग होती है जी, इसमें दो तरह की पैरेलल प्रोसेसिंग होती है। एक है जी सिंगल इंस्ट्रक्शन मल्टीपल डेटा। अब सिंगल इंस्ट्रक्शन में क्या होता है, द मेथड एक्सक्यूट द सेम इंस्ट्रक्शन ऑन मेनी डेटा वैल्यूज एनी। इंस्ट्रक्शन एक ही होती है और आगे उसका जो डेटा वैल्यूज होती हैं वो डिफरेंट जगहों से आ रही होती हैं जिनको वो कर रहा होता है। और मल्टीपल इंस्ट्रक्शन में क्या होता है, मल्टीपल इंस्ट्रक्शन होंगी और डेटा भी आपका मल्टीपल होगा। दिस मेथड कनेक्ट्स अ नंबर ऑफ प्रोसेसर्स दैट रन डिफरेंट प्रोग्राम्स। ठीक है, वो एक वक्त में मुख्तलिफ प्रोग्राम्स को भी वो सॉल्व कर रहा था। ये नहीं होगा कि एक प्रोग्राम्स होगा और उसको सारे मिलकर काम करें। सिंगल में क्या था, एक प्रोग्राम है उसको सारे मिलकर सर अंजाम दे रहे हैं, और यहाँ पर मल्टीपल प्रोग्राम, एक से ज्यादा प्रोग्राम्स हैं और उसको एक से ज्यादा कंप्यूटर प्रोसेसर जो है वो डील कर रहे हैं। प्रोग्राम्स आर पार्ट्स ऑफ प्रोग्राम ऑन डिफरेंट सेट्स ऑफ डेटा। अब यहाँ पर देखिए, ये सीपीयू है हमारे पास, लेट्स से तो हमारे पास एक काम आया, हमने उसको, अब अगर सिंगल प्रोसेसिंग की एक मिनट की जरा बात करते हैं, एक टास्क है तो हमने उस टास्क को चारों में डिवाइड कर दिया। अब अगर हमारे पास मल्टीपल टास्क है तो हमने एक टास्क इसको दे दिया, एक इसको दे दिया, एक इसको दे दिया, तो इस तरह से ये क्या हो रहा है कि वो मल्टीपल मल्टीपल प्रोसेसिंग हो रही है यहाँ पर। अब हम देखते हैं कंपैरिजन ऑफ प्रोसेसर। मेन जो रीजन थी लास्ट लेक्चर में ये टॉपिक एक छोटा सा छोड़ना, क्योंकि आगे ये थोड़ा सा कुछ आपको इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करनी थी, हुआ जी कंपैरिजन ऑफ प्रोसेसर्स के। अब मार्केट में जब आप जाते हैं कंप्यूटर खरीदने के लिए तो वहां पर आपको जो प्रोसेसर्स के जो मैन्युफैक्चरर हैं वो डिफरेंट मिलते हैं, और जो सबसे ज्यादा आपने नाम सुना होगा वो इंटेल का नाम सुना होगा। इंटेल, इंटेल ये कंपनी है जो प्रोसेसर या माइक्रो प्रोसेसर बनाती है, और दुनिया में जो सबसे ज्यादा है वो आम अगर हम देखें यहाँ पर पाकिस्तान में जो हमारा तजर्बा है वो सबसे ज्यादा इंटेल के ही फरोख्त होते हैं और इस्तेमाल में लाए जाते हैं। इसके अलावा AMD, ये भी एक कंपनी है एडवांस माइक्रो डिवाइसेस, IBM है, मोटरोला है, ये चार कंपनीज हैं मशहूर जो के प्रोसेसर बनाती हैं। आप जब मार्केट में जाएंगे तो वो आपसे पूछेंगे जो आपको कौन सा प्रोसेसर इंटेल का है जी, तो वो इतने का है, और मोटरोला का इतने का भी, तो बाकी यहाँ पर जो लोकल मार्केट है इंटेल के अलावा बाकी वो थोड़े से सस्ते मिलते हैं। इंटरनेशनल मार्केट का मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पर जो लोकल अगर आप कोई भी कंप्यूटर सिस्टम लेने के लिए जाते हैं तो वो इंटेल का प्रोसेसर थोड़ा सा महंगा मिल रहा होता है। इंटेल इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट चिप मैन्युफैक्चरर एंड सप्लाइज माइक्रो प्रोसेसर फॉर ऑल टाइप्स ऑफ कंप्यूटर। हर तरह के कंप्यूटर, छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा कंप्यूटर, उसके प्रोसेसर ये इंटेल कंपनी बना रही है। इंटेल इज द वर्ल्ड्स फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर भी, जो हमने जब हमने जनरेशन पढ़ी थी तो हमने देखा था किस तरह से वैक्यूम ट्यूब करते करते ये आके ट्रांजिस्टर्स वगैरह बनते, ये चिप बने, तो वो हमने उसमें बड़ी डिटेल में ये चीज पढ़ी थी। जब इंटेल ने जो सबसे पहला प्रोसेसर बनाया था माइक्रो प्रोसेसर, वो 1971 में था, जिसको 404 का नाम दिया गया था। ठीक है, ये सबसे पहला प्रोसेसर इन्होंने, माइक्रो प्रोसेसर इन्होंने बनाया था इंटेल ने। उसके बाद 8088 प्रोसेसर जो कि IBM की पीसी में लगाया गया। इंटेल हैज इंट्रोड्यूस्ड मेनी माइक्रो प्रोसेसर सच एज पोर टू क्वाड एंड पोर टू ड्यू दैट हैव बीन यूज्ड बाय द मोस्ट मेजर कंप्यूटर मैन्युफैक्चरर्स। ये कोर टू क्वाड इस पे भी मैं बात करता हूँ एक मिनट में। द इंटेल कोर फैमिली ऑफ प्रोसेसर आर यूज्ड इन द मोस्ट हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर्स। इंटेल की ये जो इसमें अच्छी खासी परफॉर्मेंस के साथ कंप्यूटर्स में इस्तेमाल हो रहे हैं। द लेस एक्सपेंसिव कंप्यूटर यूज द प्रोसेसिंग ऑफ पेंटियम और सेलरॉन। अब ये जो है पेंटियम या सेलरॉन, ये भी इंटेल के बनाए हुए कंप्यूटर हैं, जिस तरह से आपने देखा 4004 फिर 8088, इसके बाद और जो इसके मॉडल्स या टाइप्स आए, पेंटियम आया, सेलरॉन आया, जियॉन, टाइटेनियम, इस पर भी मैं डिटेल में बात करता हूँ। यहाँ पे कोर टू क्वाड भी पिछले लेक्चर में भी हमने पढ़ा था कि जब एक से ज्यादा कंप्यूटर हो हमारे पास, कोर टू ड्यू मीन के दो प्रोसेसर काम कर रहे हैं, और कोर टू क्वाड मीन अब दो से वो चार होंगे। ठीक
ठीक है। इसी तरह AMD की अपने प्रोसेसर है, एडवांस्ड माइक्रो डिवाइसेस इज अनदर पॉपुलर प्रोसेसर मैन्युफैक्चरर, इट इज द मेन कंप्यूटर ऑफ इंटेल का, ये बड़ा कंप्यूटेटर है। इट प्रोवाइड लेस एक्सपेंसिव प्रोसेसर देन इंटेल, ये थोड़े से इसके एज कम्पेयर टू इंटेल इसके प्रोसेसर जरा सस्ते होते हैं। इसमें फेनोम एंड एथलॉन X2 प्रोसेसर आर यूज डेस्कटॉप एंड लैपटॉप, और ये इसमें लैपटॉप वगैरह में जो इनके यूजर एथलॉन X2 जैसे इसमें था, पेंटियम था और जियॉन, आज इसमें मैं अभी एक आपको ये दिखाता हूँ अभी चल के। तो ये एक ओवरऑल एक मुवजना था प्रोसेसर का। अब होता क्या है कि जब आप मार्केट में जाते हैं प्रोसेसर लेने के, लैपटॉप वगैरह या कंप्यूटर परचेज करने के लिए, तो वहां पर आपको जिन चीजों से वास्ता पड़ता है, सबसे पहले जब आप जाएंगे तो बहुत सारी बातें कर रहे होते हैं जी ये क्या है क्या है, आपको समझ नहीं आती कि कौन सा प्रोसेसर या कौन सा लैपटॉप हम लें। अच्छा, ये थोड़ा सा एक मुवाजना मैंने किया है कि कोर से, सिंगल कोर से मुराद क्या है कि एक ही प्रोसेसर इसमें चलता था जब तक इनके पेंटियम आए। पेंटियम जो था, यहाँ तक जो प्रोसेसर थे इंटेल के, वो सिंगल कोर हुआ करते थे। उसके बाद जो टेक्नोलॉजी आई वो ड्यूल कोर, क्वाड कोर, ऑक्टा कोर, डेका कोर, फिर इनके नाम चेंज हो गए, कोर i3, कोर i5, कोर i7। मसल आज से अगर आप 10-12-15 साल पीछे चले जाएं तो आप जब मार्केट जाते थे परचेज करने के लिए, तो आप पूछते जी मुझे कंप्यूटर चाहिए, तो सबसे पहले प्रोसेसर की, चूंकि जो सबसे महंगा पार्ट होता है कंप्यूटर में वो प्रोसेसर होता है, तो सबसे पहले आपको प्रोसेसर का बताता है, हाँ जी मेरे पास P3 पड़ा हुआ है या P4 पड़ा हुआ है, तो वो इस तरह से बताते थे। लेकिन आज जब आप जाते तो आपको कहते जी हमारे पास कोर i3 या i5 i7 है, इससे क्या मुराद है, ये आप प्रोसेसर के नेम है, कोर i3 कोर i5 ये क्या है, ये अगर आप जाएं तो अगर आप लैपटॉप या कुछ चीज खरीदें तो इस तरह का एक उसके ऊपर टैग सा लगा होता है, कोर i3 सेवंथ जनरेशन। अब इससे क्या मुराद है, जब आप लैपटॉप या कंप्यूटर या डेस्कटॉप कंप्यूटर आप या वर्क स्टेशन खरीदने जाते हैं तो आपसे कहेंगे जी कि i3 पड़ा हुआ है जितने का i5। अब i3 थोड़ा सा लोएस्ट प्रोसेसर है और i5 उससे ज्यादा हाई प्रोसेसर है, इसी तरह i7 उससे ज्यादा अच्छा प्रोसेसर है। लेकिन इसके बाद एक चीज होती है जनरेशन, i3, i5, i7 से क्या मुराद है, ये उनके नाम है जैसे P1, P2, P3, P4 इस तरह से चले थे, इसी तरह i3, i5, i7 ये क्या है, उनके प्रोसेसर का नाम आ गया। अब जनरेशन होती है कि वो कैसे पे जो टेक्निक है, जैसे हमने पहले भी जनरेशन पढ़ी थी, वो जनरेशन से क्या मुराद है कि जितनी नई जनरेशन होगी अपडेटेड उसमें ट्रांजिस्टर का साइज उतना छोटा होता जाता है, ठीक है। अब मेन जो इसमें चीज है वो साइज होता है ट्रांजिस्टर का। अब जो लेटेस्ट इस वक्त साइज चल रहा है, मैं आपको एक और कंपैरिजन दिखाऊंगा, उसमें वो 14 नैनोमीटर है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आप जब ये प्रोसेसर इस पे भी आता हूँ साइज, बल्कि इसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। अच्छा, जो पुरानी जनरेशन थी मतलब 8088 का जो जो इन्होंने प्रोसेसर में उसका साइज बढ़ा हुआ होगा, लेकिन अभी जो लेटेस्ट है जिसको 9th जनरेशन में जो है उसका जो साइज है वो 14 नैनोमीटर है। इस वक्त आपको जो मार्केट में प्रोसेसर मिलेंगे वो 7th जनरेशन तक आपको मिलेगा। अच्छा, प्रोसेसर में एक चीज इस तरह से लिखी होती है, आप अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप कैसे देख सकते हैं, इंटेल कोर i7 6700 के, इससे क्या मुराद है। अब i7 ये प्रोसेसर है, ठीक है, जैसे अभी हमने पढ़ा i3 i4 ये प्रोसेसर का नाम है, जैसे p1 p2 p3 ये जो नंबर होता है इसमें सबसे जो पहला नंबर होता है वो बता रहा होता है इसकी जनरेशन को। अगर उसमें ये लिखा हो i7 6 आगे कोई भी नंबर है तो इससे मुराद क्या है, ये जो 6 है इससे मुराद क्या है, जनरेशन, कि ये इसकी 6 जनरेशन है और उसमें i7 जो है वो प्रोसेसर यूज हुआ है। इसमें एक चीज और भी होती है जी, हाइपर थ्रेडिंग एक चीज होती है। हाइपर थ्रेडिंग से क्या मुराद है कि अगर हाइपर थ्रेडिंग इनेबल होगी, आपने एक प्रोसेसर लिया वो ड्यूल कोर था, ठीक है, ड्यूल कोर प्रोसेसर में क्या होता है, दो प्रोसेसर काम कर रहे होंगे, जब उसमें हाइपर थ्रेडिंग इनेबल हो जाएगी तो अब वो होंगे प्रोसेसर दो, लेकिन वो वर्चुअली 4 की तरह काम कर रहे होंगे, ठीक है,
दो प्रोसेसर लगे होंगे और वो फोर की तरह काम करेंगे, यानी कि वो चार प्रोसेसर का काम करेंगे अगर हाइपर थ्रेडिंग इनेबल होगी तो, वो इस तरह से काम करेंगे। अब एक मुआवजा देखिएगा, अगर आप लैपटॉप खरीदना चाह रहे हैं या डेस्कटॉप कंप्यूटर खरीदना चाह रहे हैं तो उसमें क्या होता है, अगर आपने लिया कोर आई फाइव अगर आप लेंगे तो लैपटॉप में आपको ड्यूल कोर में मिलेगा यानी कि दो प्रोसेसर में मिलेगा और हाइपर थ्रेडिंग उसमें इनेबल होगी और वो क्वाड कोर होगी। लेकिन इसके बरक्स अगर आप आई फाइव डेस्कटॉप के लिए परचेज करें तो वो क्वाड कोर होगा, वो ड्यूल कोर यानी कि वो आपको क्वाड कोर मिलेगा, उसमें चार प्रोसेसर लगे होंगे। इसी तरह अगर आई सेवन की बात करें तो आई सेवन में क्या होता है, लैपटॉप में आपको ड्यूल कोर भी मिल जाएगा और क्वाड कोर भी मिल जाएगा और उसमें हाइपर थ्रेडिंग भी इनेबल होगी। ठीक है, अब यहां पर देखिएगा आई फाइव में एक बार देखिएगा कि यहां पर क्या था जी, ड्यूल कोर था हाइपर थ्रेडिंग के साथ, वो क्वाड कोर की तरह काम कर रहा था, लेकिन डेस्कटॉप में क्वाड कोर था, हाइपर थ्रेडिंग उसमें नहीं थी और वो चार के चार ही काम कर रहे थे। आई सेवन अगर आप लेंगे, मार्केट से जाएंगे जी मुझे आई सेवन चाहिए, आई सेवन प्रोसेसर है चाहिए, तो लैपटॉप में अगर आप लेंगे तो वो ड्यूल कोर होगा और वो क्वाड कोर की तरह काम करेगा, और यहाँ पे डेस्कटॉप में अगर आप आई सेवन लेंगे तो वो क्वाड कोर में आपको मिलेगा लेकिन वो अक्टा कोर में यानी कि आठ प्रोसेसर का वो काम कर रहा होगा, हाइपर थ्रेडिंग उसमें इनेबल होगी। हाइपर थ्रेडिंग से मुराद क्या है कि वो फिजिकली दो प्रोसेसर होंगे तो उनका डबल वो काम कर रहे होगा, अगर चार है तो उनका डबल वो आठ की तरह काम कर रहा होगा, इस चीज को हाइपर थ्रेडिंग कहते हैं। मैं इसका एक और मुआवजा मैं आपके साथ, अगर आप विकिपीडिया की साइट पे जाएं तो आप प्रोसेसर का मुआवजा कर सकते हैं, ये मैं आपको ये दिखाता हूँ, शेयर ये देखिएगा। ये इंटेल का अगर हम बात करें तो 4004 का ये सबसे पहला प्रोसेसर था, 1971 में ये आया, क्लॉक रेट इसका ये था, फैब्रिकेशन यानी कि इसका जो साइज था वो 10 माइक्रोन, ठीक है, उस प्रोसेसर का साइज, और ये नंबर ऑफ कोर्स कितने को सपोर्ट करता था, एक सिंगल कोर को इस ये जो है सपोर्ट करता था। आगे इसमें जो कैशिंग होती थी वो होती थी, अभी आप आगे जब मेमोरी पढ़ेंगे तो ये चीज आपको समझ आएगी, L1 L2 L3 कैशे, यानी कि ये कैशे इसपे उसको सपोर्ट नहीं करता था। इसी तरह फिर 8008 आया, फिर ये करते करते इसके प्रोसेसर बढ़ते गए, अब आ जाते हैं यहाँ पर, अब इसके डिफरेंट प्रोसेसर आते हैं इंटेल का एटम, एटम जो होता है ये स्मार्ट डिवाइसेस में इनका एक प्रोसेसर आया जो उसमें यूज होता था। अच्छा, इंटेल सेलरॉन आ गया 1995 में, अब पेंटियम 2-3 की बात करते हैं, अभी थोड़ी देर पहले जो हमने बात की थी, P3 की अगर बात करें अगर आज से 20 साल पहले 2003 में, तो इसका जो क्लॉक रेट था वो 450 मेगाहर्ट्ज और फैब्रिकेशन 130 नैनोमीटर था, ठीक है, और ये भी एक कोर पे काम कर रहा था। उसके बाद जियोन, जो बड़े बड़े सर्वर्स होते हैं उनमें ज्यादातर हमारा जियोन चल रहा होता है, पेंटियम 4 आ गया। अब यहाँ पर देखिएगा एक कोर है लेकिन विद, अब यहाँ पे P4 में क्या है उसकी स्पीड देखिएगा, क्लॉक रेट 1.3 गीगाहर्ट्ज था, 65 नैनोमीटर था से लेकर 180 नैनोमीटर तक ये मिलता था, और एक प्रोसेसर होता था, नंबर ऑफ कोर एक था लेकिन विद हाइपर थ्रेडिंग, P4 में ये चीज आ चुकी थी। अच्छा, लेटेस्ट अगर आप यहाँ पे आ जाएं जो आजकल आप जब भी मार्केट ये आपको पुराने लैपटॉप या कंप्यूटर शायद ही मिले, ये नहीं मिलेंगे, लेकिन अब आप जाएंगे तो आपको i3 i5 i7 ये चीजें मिलेंगी। अब यहाँ पे देखिएगा अगर आप i3 को प्रोसेसर लेते हैं तो ये i3 उसका नाम आ गया, आगे आपको बताया उसकी जनरेशन 2010 से लेकर आज तक ये अभी आपको मार्केट में मिल रहे हैं 800 मेगाहर्ट्ज इसकी से, इसकी वो था क्लॉक रेट से 4 गीगाहर्ट्ज तक, 8 से शुरू होता था 4 गीगाहर्ट्ज तक आपको ये मिलते थे। उसके बाद फैब्रिकेशन में देखिएगा 14 नैनोमीटर आ गया, 22 नैनोमीटर और 32 नैनोमीटर में, और ये ड्यूल कोर में आपको मिलते थे, 2 कोर विद हाइपर थ्रेडिंग ये आपको i3 मिलता है। फिर i7 आ गया 2008, अच्छा लेटेस्ट अगर लास्ट जो इसका था वो कोर i9 है 2018 से अभी तक ये चल रहा है, 3 गीगाहर्ट्ज और 14 नैनोमीटर इसका साइज है। अब इसका जो जो अगर आप देखें 14 नैनोमीटर है, पीछे अगर आप इसमें चलते जाएं तो ये 65 नैनोमीटर है, 130 नैनोमीटर है, तो इसका साइज देखें आप ये बढ़ता जा रहा है। अब जो जो जनरेशन उसकी बढ़ रही है उसका साइज छोटा होता जा रहा है, और इससे ये आपको उसकी जो है वो स्पीड और या उसकी
प्रोसेसिंग परफॉर्मेंस वो इंक्रीज हो रही है, साइज छोटा हो रहा है और परफॉर्मेंस इंक्रीज हो रही है। और इसमें अगर आप i9 में देखें तो ये आपको 8 से 18 गीगा हर्ट्ज तक, ये सॉरी इसकी जो हाइपरथ्रेडिंग 8 से 18 कोर तक ये आपको मिलता है, ठीक है। ये आपको जो था इंटेल i7 4, 6, 8, 10 कोर तक मिलता था, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कि Xeon जो आपको बताया था सर्वर्स में इस्तेमाल होता है, ये 28 कोर्स तक आपको ये विद हाइपर थ्रेडिंग होना चाहिए, ठीक है। ये आपको जो Xeon है ये हमें मिलता है, तो ये इसका एक कंपेरिजन था। अगर आप मार्केट में जाते हैं तो प्रोसेसर, अब ये प्रोसेसर आप जब लेंगे तो आप कैसे चेक कर सकते हैं कि हमारा प्रोसेसर कहाँ से देखा जा सकता है? तो आप अगर माय कंप्यूटर सॉरी इसका जो टास्क बार पे राइट क्लिक करके टास्क मैनेजर में आ जाए, ठीक है। टास्क मैनेजर में अगर आप आते हैं तो यहाँ पर ये प्रोसेसर खुला होगा, परफॉर्मेंस पे आ जाएंगे, परफॉर्मेंस में। और परफॉर्मेंस में ये आपको सीपीयू परफॉर्मेंस, और यहाँ पे सीपीयू पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, ठीक है। अब सीपीयू पे जब मैंने क्लिक किया तो देखिए ये आ गया इसका नाम। अब मेरा जो लैपटॉप है ये कौन सा है जी, i5। इसका जो प्रोसेसर है अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया ना, ये प्रोसेसर का नाम है। अब अगर आप टास्क मैनेजर पर राइट क्लिक करके टास्क बार पर राइट क्लिक करके टास्क मैनेजर पे क्लिक करेंगे तो ये टास्क मैनेजर की विंडो ओपन हो गई है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये सबसे पहले आपको सीपीयू इसका नाम बता रहा है, इंटेल कोर टीएफ i5 प्रोसेसर है। 8 से क्या बताया था, जनरेशन। अब ये जो पहला 8 है ये शो कर रहा है इसकी जनरेशन, और ये इसकी स्पीड है 1.6। अब यहाँ पर देखिए ये कितने कोर है, ये देखिएगा कोर लिखा हुआ है 4, और लॉजिकल प्रोसेस है इसमें चूंकि हाइपर थ्रेडिंग, ये देखिए हाइपर थ्रेडिंग इसमें इनेबल है, और इस वजह से ये 4 कोर जो है वो 8 कोर का काम कर रहे हैं। लगे इसमें 8 4 प्रोसेसर है लेकिन वो लॉजिकली 8 कोर का काम कर रहे हैं। तो इस तरह से आप अपने जब आप कोई भी लैपटॉप या वो चीज देखेंगे तो यहाँ से देख सकते हैं। और इसके अलावा उसके लैपटॉप के ऊपर एक टैग भी लगा होता है, अक्सर पिक्चर ये जो अभी आपको दिखाया था इस तरह का, ये इस तरह का एक वो स्टिकर सा लगा होता है, इस पे वो लिखा होता है। अब यहाँ पे 7 था, अब मेरे पास जो सॉरी न्यू शेयर में आता हूँ, ये देखिए इस तरह का स्टिकर उस पे लगा होता है, ठीक है। तो ये था जी प्रोसेसर का कुछ मौजा। अब जब आप उम्मीद है कि जब आप मार्केट से खरीदेंगे तो आपको एक अच्छा प्रोसेसर भी लेने की सलाहियत होगी और पता भी होगा कि हम इसको कैसे चेक कर सकते हैं। आगे चीज है जी बेंचमार्किंग। बेंचमार्किंग इज अ टेक्निक यूज्ड टू टेस्ट द ओवरऑल स्पीड ऑफ अ माइक्रो प्रोसेसर। बेंचमार्किंग से मुराद ये होता है कि जब आप अपने कंप्यूटर में होता ही क्या है कि बेंचमार्किंग से मुराद ये होती है कि जब आप एक से ज्यादा कंप्यूटर्स का आपस में मुवाजना करें, ठीक है, तो तब आप किसी नतीजे पे पहुंचते हैं कि अच्छा ये इसका बेंचमार्क सेट हुआ है, ये इसकी चीज ज्यादा अच्छी है, ये इसकी बेसिकली ये कंपेरिजन होता है दो चीजों का। तो अगर आप अपने सिस्टम पे ये देखना चाहते हैं कि वो क्या चीज, अभी आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम चेक कर सकते हैं। बेंचमार्किंग इज अ टेक्निक यूज्ड टू टेस्ट द ओवरऑल स्पीड ऑफ माइक्रो प्रोसेसर। जो आपकी माइक्रो प्रोसेसर है वो क्या है, एक दूसरे का कंप्यूटर है, आप उस पर चेक करेंगे, तीसरे का चेक करेंगे, तो फिर आप तीनों का कंपेयर करके देखेंगे अच्छा इनमें से बेहतर कौन सा है। दिस इज कॉल्ड द रिजल्ट ऑफ दीज टेस्ट आर नोन एज बेंचमार्क्स। अब जो आपको रिजल्ट मिलेगा उसे हम बेंचमार्क कहेंगे। The results of benchmarking are usually available on the web and published in the computer magazine articles. मैं ये उसको publish किया जाता है। Benchmarking can provide comparison information for selecting or configuring computer systems. जो आप computer system वहाँ पर benchmark करेंगे, benchmarking की research करेंगे, वो उनके दरमियान एक आपको comparison करके दिखाएगा। अच्छा इसको तरीकाकार होता है, एक site है, website है, अगर आप internet open करेंगे
यूजर बेंचमार्क, ठीक है, ये यूजर benchmarks.com, इस पे अगर आप जाएं तो यहाँ से के उस पे मैंने असल में ये पहले किया हुआ है, पर आप यहाँ से ही सिंपल ये नोट कर लें कि यूजर स्क्रीन शेयर चाहिए, देखिएगा तो ये साइट है जी जिसे हम ये यूजर benchmark.com, इस पे आप जाएंगे, एक छोटा सा मॉड्यूल है वो डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे, तो उसके बाद जब वो सारा चलने के बाद वो आपको इस तरह का एक रिजल्ट, मेरा जो कंप्यूटर है उसके ऊपर जब मैंने इसको चलाया तो उसने मुझे कुछ इस तरह से रिजल्ट दिया, पीसी स्टेटस ओवरऑल दिस पीसी इज परफॉर्मिंग एज एक्सपेक्टेड, ठीक है, 55th percentile है जिसका उसने जो नंबर इसको दिया है, दिस मींस दैट आउट ऑफ 100 पीसीज विद एग्जैक्टली द सेम कंपोनेंट्स, ठीक है, 45 परफॉर्मेंस बेटर है, इसके अलावा प्रोसेसर को अगर आप देखें सीपीयू कैन इजीली हैंडल द मेजॉरिटी ऑफ जनरेशन टास्क, एडिशनली दिस प्रोसेसर कैन हैंडल वेरी लाइट वर्क स्टेशन, ठीक है, अब ये जो प्रोसेसर मैं यूज कर रहा हूँ ये नीचे उसका मजीद अगर मैं आता हूँ तो यहाँ पर ये देखिएगा इंटेल का i5 8th जनरेशन था, अभी थोड़ी देर पहले हमने इसको चेक किया था जो मेरा ये प्रोसेसर है तो उसमें वो बेंच ये उसके जो बेंचमार्क उसे सेट किया है 72.4% इसने मुझे इसमें नंबर दिया और इवन वेरी गुड इसने कहा कि ये एक बेहतर है आम वर्क सेशन के लिए, यहाँ पर वो ये चीज कह रहा है कि एंड इवन सम वेरी लाइट सर्वर वर्कलोड भी ये उठा सकता है और आप वेरी लाइट वर्क सेशन के लिए ये बेहतर है विद गेमिंग स्कोर ऑफ 72। तो ये बेसिकली क्या कर रहा है, इसके सारे हार्डवेयर सब को चेक करने के बाद उसने ये एक स्टेटस दिया है, अब जब आप इसको अपने लैपटॉप या अपने कंप्यूटर पे करेंगे तो इसका रिजल्ट मुख्तलिफ हो सकता है, करना क्या आपने यूजर benchmark.com पे हम जाएंगे, यहाँ पर मैं इसको खोल देता हूँ यूजर benchmark.com, इस वेबसाइट पे आपने जाना है और ये लिखा हुआ फ्री डाउनलोड, ठीक है, जब आप इसको करेंगे फ्री डाउनलोड करें, जब ये आपके पास ये डाउनलोड हो जाए आप जस्ट इसको ओपन करेंगे, इस एग्जी फाइल आएगी आपके पास, आप इस एग्जी फाइल को चलाएंगे तो वो सारा कंप्यूट करने के बाद थोड़ा सा वो टाइम लेगा, तो टाइम लेने के बाद आपको वो इसी तरह से वेब ब्राउजर के अंदर वो आपको दिखा देगा कि बेंचमार्क कैसे या उसकी क्या उसने आपके लैपटॉप को क्या नंबरिंग दिया है। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने लैपटॉप पे इसी तरह ही करें और फिर देखें कि वो उसका क्या रिजल्ट आता है, वो रिजल्ट फिर आप शेयर करना है मुझसे। अब चलते हैं जी, क्योंकि ये चीजें पिछले से रिलेटेड थी और लेक्चर काफी लंबा हो जाता तो इस वजह से इसको मैंने इस अगले लेक्चर पे ले आया था। आगे चलते हैं जी, बेंचमार्क डेटा रिप्रेजेंटेशन। अब कंप्यूटर के अंदर जो डेटा है वो कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, अब आप ये मैं जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये सारी रिकॉर्डिंग हो रही है जो लिख रहा हूँ, इनफैक्ट कंप्यूटर में जाके ये डिजिटल फॉर्म में स्टोर होता है 01 के फॉर्म में। कंप्यूटर इज एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस दैट वर्क्स विद द डिजिटल सिग्नल्स दैट इज ऑन एंड ऑफ, या ऑन होगा या ऑफ होगा, द डिजिट 0 रिप्रेजेंट ऑफ and 1 represent on. Computer works in a binary system. Computer hamara ye binary system kaam kar raha hai. This system consists of two digits 0 and 1 called bits. Ab ek 0 ko hum ek bit kehte hain ya uski jagah agar value 1 hai to use hum ek bit kahenge, theek hai, yani ki ye nahi hai ki 0 aur ye 1 dono ko hum ek bit kahenge, ek 0 hai to usko hum ek bit kahenge ya agar wo ek 1 hai to usko hum ek bit kahenge. Bit stand for binary digits. It is smallest unit of data that can be represented in computer. ये smallest unit, आप कोई भी चीज करते हैं, खरीदते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, उसकी कोई ना कोई मेजरमेंट्स होती है। मसलन मैं आपसे पूछूं आपकी एज क्या है तो आप कहेंगे इतने ईयर, तो आपकी एज को हम किस में मेजर कर रहे हैं, ईयर्स के अंदर। इसी तरह कोई कपड़ा खरीदते हैं तो हम उसको मीटर में मेजर करते हैं।
तो ये जो इसके अंदर स्मॉलेस्ट यूनिट है जो डेटा कंप्यूटर के अंदर पड़ा हुआ है उसको बिट की फॉर्म में कहते हैं। और जब ये एक कलेक्शन ऑफ 8 बिट्स कॉल्ड बाइट, अगर हम इन 8 बिट को मिलाकर 8 बिट कर दे तो वो कहते हैं कि ये 1 बाइट है। इसी तरह अगर आपके बाइट्स ज्यादा हो जाएंगे, बाइट्स अगर हमारे 10 से 24 हो जाए तो वो फिर मेगाबाइट्स और फिर गीगाबाइट्स, इस तरह से वो मेजरमेंट, जैसे आपकी मीटर, मीटर के सेंटीमीटर होता है, फिर मीटर होता है या मिलीमीटर, तो इस तरह से आपके ग्राम्स होते हैं, फिर आपके किलोग्राम्स आ जाते हैं। तो ये हम इसमें भी बिट्स स्मॉलेस्ट यूनिट है, फिर बाइट आ जाती है, फिर एमबी आ जाती है, फिर गीगाबाइट, इस तरह से वो चीज बढ़ती जाती है। उसको हम देखेंगे। 1 बाइट कैन रिप्रेजेंट 256 डिफरेंट करेक्टर्स। ये बात समझने वाली है कि एक बाइट जो है, जिसमें हमारे पास एक बाइट में 8 बिट्स होते हैं, एक बाइट की मदद से हम 256 मुख्तलिफ करेक्टर्स लिख सकते हैं। अब उसकी मिसाल यहाँ पर, मसलन अब यहाँ पर देखिएगा, 1 बाइट अगर आप लिख रहे हैं तो इसमें या 0 होगा या 1 होगा, या ऑफ होगा या ऑन होगा। अब यहाँ पर अगर देखें तो इसकी वैल्यू क्या बनती है, यहाँ पर ये हमारे पास ऑफ स्टेट है, ये जो फील्ड है ये 001 01 100, तो ये एक चीज जो कंप्यूटर जिसको समझता है वो 001 101 00 को ही समझता है। ये चीज आप सीखेंगे आगे चल के। अब ये जो डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ऑफ 0 एंड 1 आर यूज्ड टू रिप्रेजेंट डिफरेंट करेक्टर्स, मुख्तलिफ करेक्टर्स को आप मतलब ए लिखना चाहते हैं, हमने ए लिखा, अब एक जो बाइनरी वैल्यू है वो कुछ और है, वो आगे चलता हूँ मैं आपको बताता हूँ। अच्छा जी, अब इसमें तो पॉपुलर कोडिंग स्कीम, ये जो कोडिंग जो आप ये बाइनरी में लिख रहे होते हैं, हम तो भी खैर लिख रहे होते हैं बाइनरी में, कंप्यूटर इसको लिख रहा होता है, हम ऊपर उसको डेटा दे रहे होते हैं, तो इसके लिए जो तो पॉपुलर कोडिंग स्कीम है, वो सबसे पहली जो कोडिंग स्कीम थी वो बीसीडी थी, उसे कहते थे बाइनरी कोडेड डेसिमल। इट इज अ 4 बिट कोड, ये 4 बिट का कोड था, दैट ईच डेसिमल डिजिट इज रिप्रेजेंटेड बाय 4 बाइनरी डिजिट्स। तो कुछ भी लिखने के लिए आपको 4 बाइनरी डिजिट्स चाहिए होते थे। आप 4 बाइनरी डिजिट्स को कहीं पे, अगर मसलन यहाँ पे देखिए 1000 है, 4 है अगर, तो आपने कभी यहाँ पे 111 कर दिया, कभी 101 कर दिया, कभी 1100 कर दिया, तो ये जितने आप नंबर दे रहे हैं इनके आगे डिफरेंट वैल्यूज आती है, जब हम कन्वर्जन पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको इंशाल्लाह डिटेल में समझाऊंगा। उसके बाद आ जाता था जी ये बीसीडी में क्या होता था कि हमारे पास कोई भी करेक्टर लिखने के लिए सिर्फ 4 बिट्स होते थे। ईबीसीडी में क्या हुआ, ये एक्सटेंडेड बाइनरी कोड डेसिमल है और इसमें 8 बिट होते थे, ये आईबीएम ने डेवलप किया था, और इसमें 8 बिट कोई एक करेक्टर लिखने के लिए 8 बिट का सहारा लिया जाता था। आप जैसे यहाँ पर ये जो है ये 8 बिट है, 1 2 3 4 5 6 7 8, कुछ भी लिखने के लिए 8 बिट्स का इस्तेमाल किया जाता है, कुछ 0 होते हैं कुछ 1 होते हैं। उसके बाद ASCII आया जी, अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड फॉर इंफॉर्मेशन इंटरचेंज। इट वाज पब्लिश्ड 1969 बाय एनसी, अमेरिकन नेशनल इंस्टीट्यूट ने इसको पब्लिश किया, और उसके बाद ये एक स्टैंडर्ड बन गया। और इसमें ये जो पहला आया था ये 7 बिट्स कोड था, और उसमें 128 करेक्टर हम लिख सकते थे, 7 बिट के कोड में हम 128 करेक्टर लिख सकते थे, और 8 बिट के कोड में 256, जो ASCII का उसके बाद वाला वर्जन आया उसमें हम 8 बिट के साथ 256 करेक्टर्स हम उसमें लिख सकते थे। अब इसकी मिसाल देखिए आप, ये एक IBM का ABC और ये ASCII है। अब ASCII में अगर मैंने अपने कीबोर्ड से 4 प्रेस किया और मेरे पास उसमें जो कोडिंग स्कीम यूज हो रही है वो ASCII है, और मैं अपने कीबोर्ड से जो की मेरी 4 है उसको प्रेस करता हूं, तो कंप्यूटर जो उसको कोड समझता है वो ये होता है 001 101 00। और एक्सटेंडेड के अंदर, यानी कि जो IBM ने बनाया था EBCDIC, उसमें क्या होता है, उसमें यही 4 के लिए जो वो कोड ले रहा होता है वो 1 1 1 1 0 1 0 0, वो इस तरह से कोड ले रहा होता है। इसके लिए एक शॉर्टकट होती है। अच्छा, यहाँ तक आप 256 करेक्टर्स सिर्फ लिख सकते थे हम ASCII इसमें जो यूज कर सकते थे। उसके बाद आ गया यूनिकोड। यूनिकोड था 16 बिट कोड। अब जैसे यहाँ पे 8 बिट के साथ आप लिखते हैं, यूनिक बिट में हमारे पास 16 बिट्स होती थी, यहाँ पे 8 बिट है इसका डबल, और उसके अंदर हम 65,536 करेक्टर्स लिख सकते थे।
इसके आने से तकरीबन इस वक्त दुनिया में जितनी भी जुबानें बोली जाती हैं उन सब के कोड्स अब आप आसानी से लिख सकते हैं। आप उर्दू टाइप कर सकते हैं, चाइनीज टाइप कर सकते हैं। अब अगर आपने उर्दू में अलिफ लिखा है तो अलिफ के बैक एंड वे जो कोड चल रहा होगा कोई यूनिकोड होगा उसका, जो कि बाइनरी फॉर्म में हम देख सकते हैं, उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, वो हेक्साडेसिमल भी है। इस पे कन्वर्जन जब आप आगे पढ़ेंगे तो इस चीज को डिटेल में देखेंगे। अब मैं आपको इसका एक थोड़ा सा कंपैरिजन भी दिखा देता हूँ। एक चीज और, अच्छा ये कन्वर्जन है, ये हो गया था, ये देखिएगा ASCII कोड। अभी हमने जो पढ़े थे ASCII कोड में, अगर आपके पास वो 256 तक, हम इसमें मैंने आपको बताया लिख सकते हैं, और 256 से मुराद क्या होती है कि वो अगर 8 बिट है तो 2 raised to power 8 8 बिट है और 2 की पावर 8 करेंगे तो हमारे पास उतने करेक्टर्स आ जाएंगे। इसी तरह अच्छा आप ये देखिएगा, अब 00 ये नल करेक्टर इस्तेमाल होता है। यहाँ पर आइएगा, मसलन एबीसी पे आता हूँ, आसानी हो जाएगी। 97 स्मॉल एबीसी, 65 जब मैं यहाँ पर कर्सर रख रहा हूँ तो आप इस जगह पे देखिएगा यहाँ पर कि जब मैंने यहाँ पर ए पे रखा तो यहाँ पर हमारे पास आ गया ए 65। अब इसके लिए जो डेसिमल वैल्यू इस्तेमाल हो रही है, ठीक है, आपने एक तजर्बा करना है कि आपने वर्ड ओपन कर लिया एमएस वर्ड, ठीक है, Alt का बटन दबाकर 65 प्रेस करना है। वहां पर जब आप करेंगे तो वहां पर A लिखा जाएगा। मैं आपको भी दिखाता हूँ, न्यू शेयर करता हूँ, लेट्स से यहाँ पर मैंने ये देखिए, मैं कीबोर्ड से A प्रेस कर रहा हूँ तो वो A लिखा जा रहा है, ठीक है। अब मैंने Alt का बटन दबाया है और साथ की पैड से 6 और 5 प्रेस किया तो देखिए A लिखा गया। अब मैंने इसकी शॉर्टकट लिया, अब 65 क्या है, ये डेसिमल वैल्यू है और कंप्यूटर इसको कन्वर्ट कर रहा है किसके अंदर, मैं आ जाता हूं, दिखा देता हूं। अब मेरे पास अगर डेसिमल वैल्यू है ना 67 या क्या थी, ये एक मिनट, ये देखिए ए के लिए 65। अब जो 65 है मैं यहाँ पे लिखता हूँ 65, अब इसको मैं कन्वर्ट करता हूं तो ये डेसिमल बाइनरी में वो ये नंबर बन रहा है। अब ए लिखने के लिए कंप्यूटर उसको ये समझ रहा है, पहला बिट ऑन किया, ऑन ऑफ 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 और फिर ऑन, तो वो क्या लिखा जाएगा, ए लिखा जाएगा। जब बाइनरी का ये कॉम्बिनेशन होगा कंप्यूटर के अंदर तो वो क्या लिखा जाएगा, कैपिटल ए लिखेगा। अगर इसी तरह स्मॉल ए के लिए था जी 97, तो 97 है, ये मैं आपको कन्वर्जन जब आप पढ़ेंगे तो दिखाऊंगा। अब 97 के लिए ये बाइनरी कोड कंप्यूटर ये समझ रहा, और ये चीजें ASCII कोड के अंदर डिफाइंड है कि हर ए के लिए ये उनके डेसिमल वैल्यूज हैं, ये ए की डेसिमल वैल्यू है और इस डेसिमल के आगे बाइनरी वैल्यू है जो कंप्यूटर समझ रहा है। आगे चलते हैं जी, ये जब हम मजीद जब कन्वर्जन पढ़ेंगे डेसिमल और फिर डेसिमल से बाइनरी और हेक्साडेसिमल, तो इंशाल्लाह ये चीज आपको मजीद क्लियर हो जाएगी। फिलहाल जो समझने वाली बात है वो ये है कि जो कंप्यूटर है ये किसी ना किसी कोड के ऊपर काम कर रहा होता है, और आज का जो ASCII और यूनिकोड भी चल रहे हैं, अगर आपके पास यूनिकोड इंस्टॉल होगा तो आप हर तरह की लैंग्वेज के जो करेक्टर्स हैं वो लिख सकेंगे। और ये अगर 2 raised to power 16 करें तो 65536 आता है, तो इस तरह से 2 raised to power 4 पे या 2 raised to power 7 पे 128 आता था 7 bit पे, इसी तरह इस पे आ जाता है 256 आ जाता है। अगर 8 bits तो इसका फार्मूला 2 raised to power जितने भी बिट्स हैं तो फिर आपको अपने बता देगा कि इसमें हम कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर्स लिख सकते हैं। इस वक्त तक आप यूनिकोड तक पहुंचे हुए हैं। अगली चीज स्टार्ट करते हैं जी, अगला जो है टॉपिक, जो इनफैक्ट आज का टॉपिक बनता था वो था जी मेमोरी। मेमोरी क्या चीज होती है जी, मेमोरी इज एन एरिया, ये हम जो पढ़ रहे थे आपको बताया
क्योंकि हमने सिस्टम यूनिट्स पढ़ा था, सिस्टम यूनिट के अंदर आप उसकी डिफरेंट डिवाइसेस पढ़ रहे हैं, मदरबोर्ड है, सीपीयू है, और अब हम आगे इसके ऊपर मेमोरी के ऊपर. मेमोरी इज एन एरिया ऑफ कंप्यूटर दैट स्टोर्स डेटा एंड इंस्ट्रक्शन टू बी एक्सेस्ड बाय प्रोसेसर एज वेल एज रिजल्ट्स ऑफ प्रोसेसिंग. अब मेमोरी वो एरिया होता है जिसमें इंस्ट्रक्शन स्टोर होती है, जिनको सीपीयू एक्सेस कर रहा होता है प्रोसेसिंग के लिए. इट कंसिस्ट ऑफ वन और मोर चिप्स ऑन मदर बोर्ड और सम अदर सर्किट बोर्ड इन द कंप्यूटर. अब ये जो होती है इट कंसिस्ट ऑफ वन और एक से ज्यादा चिप्स पर मुश्तमिल होती है, वो चिप होती है आगे, या तो डिम कहते हैं हम. स्ट्रक्चर ऑफ मेन मेमोरी क्या होता है? जी द मेन मेमोरी ऑफ कंप्यूटर कंसिस्ट ऑफ थाउजेंड्स और मिलियंस ऑफ सेल्स ऑफ स्टोरेज लोकेशन. बेसिकली जो हमारी मेमोरी होती है ये सेल्स होते हैं, और हर एक बिट पर मुश्तमिल एक सेल होता है, और उसमें कोई ना कोई वैल्यू स्टोर करते हैं. ईच सेल कैन स्टोर अ बिट, हर सेल एक बिट स्टोर करता है. अब यहाँ पर अगर हमारे पास ये 8 बिट्स हैं, ये बेसिकली 8 सेल्स हैं, और हर सेल पर एक बिट वैल्यू कोई ना कोई स्टोर हो रही है, और वो मिलकर कोई एक वैल्यू बना रही है. ठीक है जी. बिट स्टैंड फॉर बाइनरी डिजिट. द मेमोरी सेल्स आर लॉजिकली ऑर्गेनाइज्ड इनटू ग्रुप्स ऑफ 8 बिट नोन एज बाइट. अब इसको जो ऑर्गेनाइज किया गया होता है वो 8 बिट की फॉर्म में, 8 बिट की फॉर्म में इसको ऑर्गेनाइज किया गया होता है मेमोरी को. ईच बाइट इन द मेमोरी हैज अ यूनिक नंबर. अब हर बाइट जो होता है उसका कोई ना कोई यूनिक नंबर होगा. अब मिसाल के तौर पर ये एक बाइट है, तो अब इस बाइट का कोई ना कोई एड्रेस होगा, कोई यूनिक नंबर होगा जो सिर्फ इस मेमोरी लोकेशन को दिखा रहा होगा कि ये इस मेमोरी लोकेशन को शो कर रहा है, और वो इसका एड्रेस कहलाता है. ये जो नंबर होता है इज नोन एज अ एड्रेस ऑफ दैट बाइट. अब मिसाल के तौर पर ये एक बाइट था, अब इस बाइट का कोई ना कोई यूनिक नंबर होगा, 000 से स्टार्ट हुआ, 001, 002, 003. अब ये एक बाइट है, ठीक है, ये दूसरा बाइट है, ये तीसरा बाइट है, ये इस तरह से ये डिफरेंट बाइट्स हैं, और ये उनके बेसिकली क्या है, एड्रेस है. ये 001 ये सबसे पहले बाइट को शो कर रहे हैं, इसी तरह 002 ये दूसरे बाइट को शो कर रहे हैं, ये उसका एड्रेस है. अगर आपने इस मेमोरी लोकेशन को एक्सेस करना है तो उसके लिए आपको 002 एड्रेस उसमें सीपीयू में लिखा जाता है, जो हमने देखा था रजिस्टर्स में, वो उसको स्टोर करता है, एड्रेस रजिस्टर लादा से उसमें होता है जिसमें वो स्टोर करता है, चीजें आपने सीपीयू में डिटेल में पढ़ी थी. द स्कीम ऑफ अरेंजिंग सेल्स इनटू अ बाइट एंड बाइट्स इन अ मेमोरी चिप इज नोन एज अ, इसको इस फिगर में दिखाया गया है, नंबर शोज दैट द बाइट नंबर असाइन्ड टू अ बाइट. अब ये नंबर एक बाइट को शो कर रहा है जो कि इसका एड्रेस है. अब इसको एक्सेस कैसे किया जाता है? द मेन मेमोरी कैन बी व्यूड एज अ कलेक्शन ऑफ बाइट्स अरेंज्ड इन एन ऑर्डर. ये एक ऑर्डर के अंदर कलेक्शन होती है. आप जिसको एक्सेस करना चाहते हो बेसिकली उसके एड्रेस को एक्सेस करोगे. आपने इस एड्रेस को एक्सेस किया, इससे मुराद क्या है कि इसके ऊपर जो पड़ी हुई है लोकेशन, जैसे अभी उसमें वो डिफरेंट लोकेशन दिखाई गई थी. अब यहाँ पे अगर 10 पड़ा होगा, ये एक मेमोरी लोकेशन है, और ये 10 लिखा होगा इस तरह से 00 के फॉर्म में पड़ा हुआ है बाइनरी में, लेकिन इसका जो एड्रेस है वो क्या है, 0001. अगर आपने इस 10 को एक्सेस करना है, या यहाँ पे मैं 20 लिख लेता हूँ, इस 20 को एक्सेस करना है तो उसके लिए ये एड्रेस चाहिए. इस एड्रेस को एक्सेस किया जाएगा जिसके बाद ये चीज एक्सेस की जाएगी. अच्छा, द बाइट इन द मेमोरी कैन बी एक्सेस बाय स्पेसिफाइंग इट्स एड्रेस को उसको एक्सेस किया जाता है. डिफरेंट बाइट्स कैन बी एक्सेस डायरेक्टली इन अ रैंडम ऑर्डर इन इक्वल अमाउंट ऑफ टाइम. रैंडम से क्या मुराद है? जहां पर एक चीज होती है सिक्वेंशियल, सिक्वेंशियल मीन सिक्वेंस में चीजें पड़ी, तो रैंडम आप किसी भी चीज को एक्सेस कर सकते हो. अगर आपने सिक्वेंशियल होता तो पहले इसको एक्सेस करते हैं, फिर इसको, लेकिन रैंडम में क्या होगा, अगर आपको इस डेटा लोकेशन से, इस मेमोरी लोकेशन से कोई चीज चाहिए तो आप 0001 लिखोगे तो वो चीज आप एक्सेस कर सकोगे, 003 लिखोगे तो ये चीज एक्सेस कर सकेंगे. तो मेमोरी लोकेशन में क्या होता है, ये रैंडम इसमें एक्सेस किया जाता है, रैंडम एक्सेस होती है, इसीलिए इसको रैम भी कहा जाता है. आगे पढ़ते हैं इसको. अब टाइप्स ऑफ मेमोरी में जो चीजें, देयर आर टू टाइप्स ऑफ मेमोरी इन कंप्यूटर्स, जिसे आप कहते हैं जी वोलेटाइल, और एक होती है नॉन वोलेटाइल. वोलेटाइल मेमोरी क्या होती है कि जिसका कंटेंट जो ही उसकी इलेक्ट्रिसिटी गई
उसको जो पावर दे रहे थे वो पावर उसकी खत्म हुई, तो उसका जितना भी डेटा है सारा लॉस हो जाता है, वो वोलेटाइल है. वोलेटाइल मेमोरी लूजेस इट्स कंटेंट व्हेन द कंप्यूटर इज टर्न्ड ऑफ. आपने कंप्यूटर को ऑफ किया और वोलेटाइल मेमोरी में जो चीज पड़ी वो सारी की सारी खत्म हो जाएगी. और इस वजह ये रैम होती है, रैम इज अमाउंट ऑफ कॉमन टाइप ऑफ वोलेटाइल मेमोरी, जो सबसे कॉमन टाइप है सिस्टम के अंदर जो लगाते हैं मेमोरी को यूज करते हैं वो जिसे वोलेटाइल कहते हैं, ये रैम कहलाती है. अच्छा, उसके बाद नॉन वोलेटाइल डज नॉट लूज इट्स कंटेंट व्हेन द कंप्यूटर टर्न ऑफ. अगर आपने कंप्यूटर को टर्न ऑफ भी कर दिया तो वो इसका कंटेंट ये डिलीट नहीं होगा, ये खत्म नहीं होगा, ये इसमें पड़ा रहता है बेशक उसमें लाइट चली जाए. और इस चीज को कहते हैं कि रोम. ये फ्लैश मेमोरी या सीमॉस आर एग्जांपल ऑफ नॉन वोलेटाइल. आपके पास ये यूएसबी है, ये भी रोम की एक एग्जांपल है. मजीद हम देखेंगे कि रोम क्या होती है. फ्लैश मेमोरी भी है, सीमॉस जिसके अंदर कंप्यूटर की बेसिक कॉन्फिगरेशंस पड़ी होती है आगे आ रहे हैं. सबसे पहले हम देखते हैं कि रैम. रैम का जाता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, इट इज आल्सो कॉल्ड डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी. अभी हमने पढ़ा कि आपने जिस भी सेल को, यह रैम हमारे पास पड़ी हुई है, इस रैम के जिस भी सेल को एक्सेस करना है उसका एड्रेस डालेंगे, उसको एक्सेस कर लिया जाएगा उस मेमोरी लोकेशन को. रैंडम एक्सेस मींस दैट ईच इंडिविजुअल बाइट इन एंटायर मेमोरी कैन बी एक्सेस डायरेक्टली. रैम इज यूज्ड टू स्टोर डेटा एंड इंस्ट्रक्शन टेंपरेरीली. इसमें डेटा इंस्ट्रक्शन टेंपरेरीली स्टोर की जाती है. प्रोग्राम मस्ट बी लोडेड टू रैम बिफोर एग्जीक्यूशन. एग्जीक्यूशन से पहले जब भी कंप्यूटर आप ऑन करते हैं तो वो सारे का सारा रोम से उठाकर जो भी कॉन्फ़िगरेशन उसमें दी गई होती है वो हार्ड डिस्क से उठा के चीजों को रैम में लोड करता है और उसमें फिर आप उसको देख सकते हैं. रैम इज अ वोलेटाइल मेमोरी है जी, जो ही स्लाइड गई रैम के अंदर जो था वो सब खत्म हो जाएगा. इट मीन दैट इट कंसिस्ट इन कॉन्टेंट आर लॉस्ट वेन द पावर इज टर्न ऑफ. रैम इज अ रीड एंड राइट मेमोरी होती है जी, इसमें आप रीड भी कर सकते हैं राइट भी कर सकते हैं. सीपीयू कैन रीड डेटा फ्रॉम रैम, वो रैम से डेटा को रीड करता है और राइट डेटा टू रैम और रैम के ऊपर वो डेटा राइट करता है. रैम इज आल्सो कॉल्ड द मेन मेमोरी ऑफ प्राइमरी स्टोरेज. अब कंप्यूटर की जो मेन मेमोरी है वो रैम को कहा जाता है और इसको प्राइमरी स्टोरेज भी कहा जाता है, क्योंकि इस पे चीजें परमानेंट स्टोर नहीं होती. और सबसे पहले जब आप सिस्टम ऑन करते हैं तो वो सारा कुछ रैम में लोड कर देते हैं, इसको प्राइमरी स्टोरेज भी कहा जाता है. रैम प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द प्रोसेसिंग स्पीड ऑफ कंप्यूटर. अ बिगर रैम साइज प्रोवाइड लार्जर अमाउंट ऑफ स्पेस फॉर प्रोसेसिंग. अगर आपके रैम ज्यादा बड़ी होगी यानी कि उसकी कैपेसिटी ज्यादा होगी, स्टोरेज कैपेसिटी उसकी ज्यादा होगी, अगर वो 2 GB है तो उसकी जगह 4 हो जाएगी, 4 की जगह 8 हो जाएगी, तो उसकी जो प्रोसेसिंग स्पीड है वो थोड़ी सी बढ़ जाएगी. क्योंकि कंप्यूटर, अब एक चीज हार्ड डिस्क में पड़ी हुई है, कंप्यूटर जब ऑन होगा तो वो हार्ड डिस्क से उठाकर उसको रैम में डालेगा और रैम से उसको फिर वो प्रोसेसिंग उसको जो है ना उसके अंदर प्रोसेसर के अंदर जो रजिस्टर में लोड करता है. तो अगर आपकी रैम कम है और प्रोसेसिंग के लिए जो चीजें रिक्वायरमेंट है वो ज्यादा है तो वो रैम में नहीं आ सकती, तो उसको फिर क्या करना पड़ता है, वापस उसको रैम से उठाकर हार्ड डिस्क में रखना पड़ता है और वहां से जो जरूरत की चीज होती है वो दोबारा रैम. तो ये जो रखना उठाकर लेकर जाना इसमें प्रोसेसिंग काफी लग जाती है. तो आगे हम मजीद पढ़ेंगे कि इसमें कैसे वो L1 L2 कैशे इसको सपोर्ट करती है. रैम प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल है जी प्रोसेसिंग में. बिगर रैम प्रोसेस करेगा जी, सो दैट प्रोसेस विल इंक्रीज द अमाउंट ऑफ डेटा कैन That can be stored in RAM is measured in bytes. Most desktop computer typically have 4 GB of RAM. आज का जो चल रहा है 4 GB normal है. आप इसको RAM को कैसे check कर सकते हैं जी, मेरे computer में कितनी RAM है? आप my computer या this computer जो है इसके ऊपर right click करेंगे और इसकी properties में चले जाएंगे. तो आप खैर ये जो task manager है यहाँ से भी हम इसको CPU performance जहाँ पे था. ठीक है, टास्क मुझे पे सीपीयू पे दिखा था, ये नीचे मेमोरी भी आ गई और यहाँ पे देखिएगा मेमोरी कितनी इंस्टॉल है जी, 4 GB इसमें मेमोरी इस वक्त इंस्टॉल है. और ये मेमोरी का यूज बता रहा है इस वक्त ये कि ये इतनी सी रहेगी और बाकी ये सारी इसकी यूज हो रही है. चूंकि मैंने इसमें काफी सारी जूम भी खोला, काफी सारी चीजें मैंने ओपन की हुई है, तो ये इसकी देखिएगा तकरीबन मेमोरी इसकी अगर यहाँ पर देखे आप इन यूज 3.1 GB 202 अवेलेबल है जी, इतनी 774 पीछे रह गई है. स्पीड इसकी ये है, स्लॉट यूज 1-2 और ये डिम एसओ कहते हैं जी, स्मॉल ऑप्टिकल जो डिवाइस जो इसमें होता है आगे आ रहे लैपटॉप्स के अंदर स्मॉल. अच्छा, कैशे उसके बाद है जी, हार्डवेयर रिजर्व ये इसकी मेमोरी की. पर इन शॉर्ट आप यहाँ से देख सकते हैं कि 4 GB रैम आपके सिस्टम में इस वक्त इंस्टॉल्ड है. तो दूसरा जो तरीका आपको बताया था वो था
माई कंप्यूटर पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में चले जाते हैं। डिस्कम पीसी पे अगर मैं राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में आता हूँ तो देखिएगा ठीक है। तो ये आप देखिएगा यहाँ पर आपको बता रहे हैं ये प्रोसेसर आपका i5 8 जनरेशन है 1.8 गीगाहर्ट्ज का है और इंस्टॉल्ड मेमोरी इसकी कितनी जी 4 GB है और इसकी यूजेबल जो है 3.8 तक हम यूजेबल है बाकी सिस्टम यूज करते हैं तो 4 GB रैम हम यहाँ से देख सकते हैं। अच्छा जी रैम की जो वर्किंग होती है डिफरेंट टाइप्स ऑफ रैम होती है उसमें वर्किंग के हवाले से एक चीज कहलाती है डी रैम। Dynamic stands for DRAM stands for dynamic random access memory. It is used in a most of the computer में ज़्यादातर हमारी जो DRAM चल रही होती है। It is the least expensive kind of RAM. It requires an electric current into maintain its electric state. अब इसमें होता क्या है कि इसको अपनी हालत बरकरार रखने के लिए continuous जो है ना वो electric current चाहिए होता है। ठीक है तो ये जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है डीरेम डिक्रीजेस विद द टाइम। अब उसको जो चार्ज मिलेगा तो वो उस पे डेटा स्टोर करेगा। अब जब उसका वो चार्ज आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाता है तो उसको दोबारा से वो रिफ्रेश करता है। ठीक है और उसको दोबारा से वो चार्ज देता है। ये जो टाइम होता है जब आप काम कर रहे होते हैं जब ये रैम काम कर रही होती है तो उसको एक चार्ज मिला डीरेम में ऐसे होता है तो उसको इलेक्ट्रिकल चार्ज मिला तो वो उसके सेल्स चार्ज होंगे आहिस्ता आहिस्ता वो सेल्स उसके डिक्रीज होते जाते हैं जो डिक्रीज होते जाते हैं तो वो फिर साथ उसको दोबारा से रिफ्रेश करके दोबारा उसको वो चार्ज देता है। जब वो वक्त होता है जब वो उसको दोबारा से चार्ज कर रहा होता है तो उस वक्त क्या होता है कि वो कोई भी डेटा नहीं लेगा प्रोसेसर से उसकी कम्युनिकेशन कुछ देर के लिए मुअत्तल हो जाती है। ये वो वजह होती है कि ये सिस्टम थोड़ा सा स्लो हो जाता है। द प्रोसेसर कैन नॉट एक्सेस द डेटा ऑफ डीरैम व्हेन इट इज बीइंग रिफ्रेश्ड। जब वो रिफ्रेश कर रहा होता है उस वक्त प्रोसेसर की जो है ना वो कम्युनिकेशन बहाल नहीं होती वो उसे डेटा ना ले सकते हैं ना उसको रीड कर सकते हैं ना राइट कर सकते हैं। दैट इज व्हाई स्लो स्लो होती है डीरेम। वजह क्या होती है इसमें इलेक्ट्रिकल चार्ज होता है वो बार बार सेल्स को चार्ज करता है जबकि एस रैम में क्या होता है स्टैटिक रैंडम एक्सेस में इट कैन स्टोर डेटा विदाउट एनी नीड ऑफ फ्रीक्वेंट रिचार्जिंग की जरूरत नहीं होती उसकी वजह से डज नॉट नीड अ वे टू एक्सेस उसको उसको इंतजार नहीं करना पड़ता प्रोसेसर को। दैट इज व्हाई ये फास्टर होती है इट लेस पावर देन डीरेम इसको कम पावर चाहिए होती है। एसरेम इज अ मोर एक्सपेंसिव थोड़ी सी महंगी होती है इज नॉर्मली यूज्ड टू बिल्ड अ वेरी फास्ट मेमोरी नोन एज अ कैशे मेमोरी जहां पर होती है वहां पर ये एसरेम जो है ये कैशे मेमोरी में ज्यादातर इसको यूज किया जाता है ये जो टेक्नोलॉजी होती है। ठीक है जो टेक्निक है उसके बाद है जी एम रेम है इसमें अच्छा ये आपको बता दूं जैसे इसमें वो उसको चार्ज कर रहा होता है इसमें इलेक्ट्रॉनिक गेट्स होते हैं इसमें इलेक्ट्रॉनिक गेट्स होते हैं जिसपे जिसके ऊपर बेस करके काम कर रहा होता है उसको रिचार्जिंग की जरूरत नहीं पड़ती। एम रैम क्या स्टैंड फॉर मैग्नेटो रेजिस्टिव रैंडम एक्सेस मेमोरी स्टोर डेटा यूजिंग मैग्नेटिक चार्ज इंस्टेड ऑफ इलेक्ट्रिकल चार्ज की बजाय मैग्नेटिक चार्ज से इसको कर रही होती है। एम रैम यूज फॉर लेस पावर देन अदर रैम से बहुत कम पावर रही होती है टेक्नोलॉजी सो इट इज आइडियल फॉर पोर्टेबल डिवाइस जहाँ पे उसमें अब ये जो मेमोरी मॉड्यूल होता है इसे हम डिम कहते हैं जिसके अंदर ये जो स्लॉट होती है इसको हम डिम कहते हैं। मेमोरी मॉड्यूल और स्मॉल सर्किट बोर्ड होता है दैट होल्ड्स रैम चिप। अब इसके ऊपर जो चिप्स लगी होती है ये रैम चिप्स कहलाती है और एंड आर प्लग इनटू मेमोरी स्लॉट्स ऑन द मदरबोर्ड। अब मदरबोर्ड के ऊपर जब हम ये पूरी को अक्सर मार्केट से लेते हैं तो उसको हम जो है ना रैम कहते हैं कि जी हमें रैम चाहिए ये सारी कहलाती है लेकिन इसको डिम कहा जाता है। डिम से मुराद क्या होता है ड्यूल इनलाइन मेमोरी मॉड्यूल। तो इसमें ये जो मेमोरी मॉड्यूल होते हैं अच्छा इसके बाद इसमें पिन्स लगी होती हैं
pin configuration, ye niche iski pin aa gayi. Agar aap yahan pe dekhe, the memory module contain memory chips. Ab ye jo uske upar chips lagi hoti hain, chips jo iske upar lagi hoti hain, ye iski RAM kehlati hai, aur ye uske pins aa gayi, aur is sare ko hum DIMM kehte hain, theek hai. Aur ye wo slot hoti hai jahan par memory ko installed kiya jata hai. Most desktop and server memory module today are dual inline memory modules hote hain, jo DIMM kaha jata hai isko, have and have 184 pins configuration, but the number of pins in some chips are 240. ye iske hoti hain. Iske baad ek aur hoti hai jisko jo ye small aapko bataya, small outline DIMM, jo SOD abhi humne dekha tha, isme 72 bits hoti hai, pin hoti hai, 72 pins hoti hai isme, kam hota hai. Jo bhi hum, chuki mere paas laptop hai, जब हमने भी उसका थोड़ी देर पहले चेक किया था तो उसमें आपने देखा था देखिएगा यहाँ पे ये क्या बता रहा है SOD, ठीक है. तो ये जो इसकी जो नेम है dual in memory cells, SO small outline. इंट्रैक्शन बिटवीन सीपीयू एंड रैम. अब ये जो CPU, इसके एक चीज और मैं आपसे भी शेयर करता हूँ, इसको खत्म करके फिर मैं मेमोरी पे दोबारा एक चीज आपसे इंटरेस्टिंग शेयर करूंगा कि जब आप मार्केट से खरीदते हैं रैम तो उसमें वो पूछा जाता है इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो DDR1 DDR2 वो कहती है, वो हम कैसे चेक कर सकते हैं या देख सकते हैं ये कौन सी DDR है आपके लैपटॉप, उस पर मैं आता हूँ. अच्छा जी, अब ये जो इंट्रैक्शन हो रही है CPU रैम के दरमियान, रैम एंड CPU are both placed on the motherboard. ठीक है, RAM is a temporary memory that stores data and instruction for CPU. अब RAM में क्या होता है, RAM के अंदर जो instructions हैं वो उसमें temporarily store की जाती है. The CPU takes data instruction from RAM when required. अब CPU को जो भी data या instruction चाहिए होती है वो RAM में पहले load होती है और RAM से फिर उसको CPU अपने पास लाता है. CPU also places processed data in RAM. अब CPU भी जो काम करने के बाद जो प्रोसेस करेगा डेटा उसको भी वो रैम पे रखता है. इंटरेक्शन बिटवीन सीपीयू एंड रैम टेक्स प्लेस एवरी टाइम एन इंस्ट्रक्शन इज एक्सेक्यूट. अभी हम ये काम कर रहे हैं तो ये इनके दरमियान सीपीयू और रैम के दरमियान ये चीज अभी चल रही है और वो हर वक्त वो चीजें, अब जैसे मेरे दिमाग में एक चीज है फिर वो मैं बोल रहा हूँ तो ये कम्युनिकेशन हर वक्त हो रही होती है सीपीयू और रैम के दरमियान. इंटरेक्शन बिटवीन सीपीयू एंड रैम टेक्स प्लेस एवरी टाइम होता है. अच्छा, दिस इंट्रैक्शन टेक्स प्लेस विद द हेल्प ऑफ कंप्यूटर बसेस. अब कंप्यूटर बसेस की मदद से ये सारा काम होता है, वो चैनल्स होते हैं जो एक सीपीयू और रैम के दरमियान, तो उस पे हम आएंगे आगे देखेंगे. सीपीयू थ्रू बसेस, अब ये जो बसेस कनेक्ट सीपीयू थ्रू डेटा बस, कंट्रोल बस एंड एड्रेस बस, इट इज कलेक्टिवली नोन एज अ सिस्टम बस. ये जो थ्रू सिस्टम बस सीपीयू और रैम आपस में कम्युनिकेट करते हैं. द सिस्टम बस कंसिस्ट ऑफ इलेक्ट्रिकल पार्ट्स to transfer information between CPU and RAM. ये देखिएगा. The following steps are performed when CPU wants to read data from RAM. देखिए, अगर CPU ने कोई data read करना है RAM से तो वो क्या करेगा? ये देखिए, CPU places the read request on control bus. ये CPU है, ये RAM है, ये उनके दरमियान ये रैम वो है सिस्टम बस है. अब ये क्या करेगा, सबसे पहले वो रीड की डायरेक्शन ऑफ बसेस है. अब ये डेटा बस है, एड्रेस बस का एक साइड पे डायरेक्शन है कि जो एड्रेस उसका लिखा जा रहा है. डेटा बस जो ये डेटा इधर आएगा वो रीड कर रहे हैं. ये क्या, कंट्रोल बस जिसके ऊपर जो है कमांड लिखी जाती है. देखिए, सीपीयू प्लेसेस अ रीड रिक्वेस्ट ऑन अ कंट्रोल बस. कंट्रोल बस के ऊपर सीपीयू ने कहा मैंने रीड करना है किसको, इस एड्रेस को. अब बात को समझिएगा, सीपीयू ने रीड किया और कंट्रोल बस यानी कि रीड किसको, इस एड्रेस को रीड करना है और उस एड्रेस पे जो चीज है वो फिर आएगी किसके अंदर, सीपीयू के अंदर. सीपीयू प्लेसेस द एड्रेस ऑफ रिक्वायर्ड बाइट्स. अब वो जो जिस लोकेशन के ऊपर अभी हमने पढ़ा मेमोरी की जो लोकेशन है जिस एड्रेस को उसे रीड करना है वो उसके ऊपर रखेगा एड्रेस रिक्वायर्ड. अच्छा, फिर मेमोरी यूनिट्स रीड्स द कमांड एंड एड्रेस, इट पुट्स द रिक्वायर्ड डेटा ऑन डेटा बस
सीपीयू रीड्स द डेटा फ्रॉम द डेटा बस। अब ये रैम के ऊपर जो रैम की उस मेमोरी लोकेशन के ऊपर जो डेटा पड़ा होगा वो इस बस के ऊपर रखा जाएगा जो कि सीपीयू के पास आ जाएगा, सीपीयू उसको रीड करेगा। फाइन सर आर परफॉर्म्ड इन सीपीयू वर्ड्स टू राइट। अब जब इसने राइट करना है तो क्या होगा, अब वो चीज किसके पास पड़ी हुई है, जो वो राइट करना चाह रहा है वो सीपीयू के पास है और उसको वो रैम के ऊपर राइट करना चाह रहा है। अब यहाँ पर देखिएगा एड्रेस बस की जिस जगह पर उसने राइट करना है यहाँ पे वो एड्रेस लिखेगा, डेटा बस के ऊपर वो डेटा जाएगा और कंट्रोल बस के ऊपर वो कमांड जाएगी कि ये राइट करो। पहले यहाँ पर रीड की कमांड गई थी, अब राइट की कमांड जाएगी इस एड्रेस के ऊपर ये डेटा राइट करो। सीपीयू प्लेसेस अ राइट रिक्वेस्ट ऑन कंट्रोल बस और एड्रेस उसका एड्रेस पे रखेगा, मेमोरी यूनिट गेट्स रेडी टू डू द ऑपरेशन और सीपीयू पुट्स डेटा ऑन द डेटा बस मेमोरी यूनिट। अब ये जो है कम्युनिकेशन ये हर वक्त दोनों के दरमियान होती रहती है। अब जो मेमोरी की दूसरी टाइप है उसे कहते हैं जी रीड ऑन द मेमोरी, रीड ऑन द मेमोरी। इसको मैं शुरू करता हूं।